वालेकुम और हमारे एम एस कोर्स की छठी क्लास में उशा मदीप अपनी पाँचवीं क्लास में हमने पेज की तरतीबात और मार्जन हेडर फोटर को एडजस्ट करने के बारे में सीखा आज हम एम एस में टेबल बनाने और फार्मेट करने पर तवज्जो देंगे टेबल मालूम को साफ और मनज़म अंदाज़ में तरतीब देने के लिए और दिखाने के लिए बेहतरीन तरीका है एम एस वर्ल्ड में टेबल बनाने के लिए इंसल्ट टेप पर क्लिक करें फिर टेबल पर क्लिक करें इसके बाद अपनी टेबल में मतलूबा कतारों और कलम मंतख करें टेबल बनाने के बाद आप सेल पर माउस से राइट क्लिक करें और मुनासिब ऑप्शन को मंतख करके कतारों और कलमों को शामिल और फॉर्मेट कर सकते हैं मौजूद कतारों को डिलीट कर सकते हैं या साइज़ एडजस्ट कर सकते हैं टेबल के साथ काम करते वक्त सेल्स को मर्ज या स्प्लिट करना एक और अहम खसूसियत है सेल को मर्ज करने के लिए इन सेल को मंतख करें जिन्हें आप मर्ज करना चाहते हैं फिर लेआउट टेप पर जाएं और मर्ज सेल्स का बटन प्रेस करें ख़लियात को स्प्लिट करने के लिए सेल मंतखब करें फिर स्प्लिट सेल पर क्लिक करें तस्वर करें कि आप अपने सेशन के लिए एक शेड्यूल बना रहे हैं आप हफ्ते के दिनों जिन मजामी का आपको मताल करने की ज़रूरत है हर मज़मून के लिए आपने जो वक्त मुख्त किया है तरतीब देने के लिए एक टेबल इस्तेमाल कर सकते हैं आप हर कॉलम के लिए सुर्खियाँ बनाने के लिए सेल्स को मर्ज भी कर सकते हैं और हर मजमून के लिए इजाफ़ी कतारें बनाने के लिए सेल्स को स्प्लिट भी कर सकते हैं असाइनमेंट के लिए एक नई डॉक्यूमेंट बनाएं और तीन रोज़ और तीन कलमों के साथ एक टेबल बनाएं। हर सेल में कुछ टेक्स्ट शामिल करें और मुख्तलिफ फ़ॉन्ट के अंदाज़ और रंगों का इस्तेमाल करते हुए टेक्स्ट को फॉर्मेट करें पहली रो में दो सेल्स आखिरी कतार में आखिरी दो सेल्स को मर्ज करें दूसरी कतार के, के वस्त में मौजूद सेल को दो अलग अलग सेलों में तकसीम करें डॉक्यूमेंट को महफूज़ करें और डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर मुझसे शेयर करें